हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका मेरे चैनल टी हाउ टू केयर में। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल का मौसम इतना बदल गया है और ये मौसम बदल रहा है, कभी गर्मी कभी बारिश, सर्दी और जुकाम और तमाम ढेर सारे फ्लूज होने लगते हैं। तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हम ले आए हैं आपके लिए ये देसी नुस्खा जो आप सामने देख रहे हैं। ये है लौंग, ये अदरक, ये काली मिर्च और ये नमक। आप जो भी नमक यूज़ करते हैं आप वो कोई भी नमक इसमें डाल सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं ये सारी चीज़ें मिलकर ये काढ़ा बहुत ही ज़बरदस्त बनने वाला है और ये काढ़ा एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरा हुआ है। इसमें पॉलीफेनॉल होता है और जो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। ये सर्दी ज़ुकाम से हमें राहत दिलाता है। और काली मिर्च एक नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है और ये डाइजेस्टिव एंजाइम जो हमारे होते हैं ये हमारी पाचन क्रिया को मजबूत करता है। अदरक जैसा कि आप जानते हैं ये हमारे जो जी बतलाना और उल्टी और खांसी इन सारी प्रॉब्लम को दूर करता है। इसमें बायोमेटिक यौगिक होता है जो एंटी इन्फ्लेमेटरी इसमें पाया जाता है और ये हमारी खांसी, सर्दी, जुकाम, जकड़न और तमाम ढेर सारी प्रॉब्लम्स को दूर करता है। और ये लौंग में साइनस में जो प्रॉब्लम होती है, जलन होती है, उससे राहत मिलती है। सर्दी जुकाम से, खांसी से हम उससे राहत मिलती है। यह हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, हमारे तो बहुत सारे इन्फेक्शन को दूर करता है और ये हमारी डायबिटीज़ को भी कंट्रोल में रखता है। तो चलिए अब हम आपको इसका काढ़ा बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक पैन में 1 कप पानी, मैंने ये एक बड़ा कप पानी लिया है, एक बड़ा कप पानी ले लीजिएगा। और इसमें अब ये काली मिर्च के 6 से 7 दाने हम काली मिर्च के डाल देंगे। दो से 3 लौंग डालेंगे। यहाँ पर हमने ये कुटा हुआ अदरक, और नमक। अब इसको हमें कम से कम 4 से 5 मिनट तक पकाना है। इतनी देर तक हमें पकाना है इसको जब तक ये एक कप पानी से आपका आधा कप पानी रह जाए, बस इतनी देर तक हमें पकाना है। देखिए फ्रेंड, हमारा ये काढ़ा बनकर तैयार हो रहा है। ये देखिए, अब ये हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो चुका है और ये बिल्कुल पीने के लायक है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा बिल्कुल तैयार है पीने के लिए और ये कुछ इस तरह से आपको दिखेगा बनने के बाद। आपको जब भी सर्दी बहुत ज़्यादा हो, जकड़न हो, नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा हो और खांसी और सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, आप फ़ौरन ये काढ़ा बनाकर पीजिए। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है कि थोड़ा थोड़ा भी पिएंगे तो ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाएगा। आपको दवा से कहीं ज़्यादा इससे आराम होगा। जैसा कि आप जानते हैं कि देसी नुस्खों में बहुत ही ज़्यादा हमें फ़ायदा करते हैं, हमारी बॉडी को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं एक नए नुस्खे के साथ, एक नई टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।